Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik Technical Support. So today we will talk about how to fix video call sound problem on your messenger. Okay, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Okay, जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है गाइज आपके मैसेंजर में, तो आपको आपके डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा. ठीक है, आईफोन यूज़ करे या फिर एंड्रॉयड यूज़ करे, सभी में ये ट्रिक काम करेगी. ठीक है, तो सिंपल आपको उस एप्लीकेशन मैसेंजर एप्लीकेशन को यहाँ पे ढूंढ लेना है. देन आप उसको उसके ऊपर क्लिक करना होगा. ठीक है, और यहाँ पे आपका जो नोटिफिकेशंस वाला ऑप्शन रहता है, अगर ये डिसेबल है तो सिंपल आपको इसको इनेबल करना है. और यहाँ पे देखिए साउंड का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपल आपको इसको इनेबल करना है. ठीक है, या फिर अगर आपका साउंड वाला ऑप्शन भी इनेबल है फिर भी आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, तो आप अपना ऐप स्टोर ओपन करिए. एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर यूज़ करिएगा. देन आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम सर्च करेंगे मैसेंजर. ठीक है, मैसेंजर अगर अपडेट पे अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपने मैसेंजर को अपडेट करना है. ठीक है, अपडेट करके भी आप लोग ये प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं. या फिर आप क्या करें, मैसेंजर को लॉन्ग प्रेस करें, देन आप उसके रिमूव ऐप पे क्लिक करके उसको डिलीट करें. ठीक है, डिलीट करने के बाद दोबारा से आप उसको रीइंस्टॉल करिएगा, देन आप अपना लॉगिन करिएगा, तो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी. ओके, तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, देन आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉर्ट आउट हो जाएगी. सो टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. जय माता दी.